हेलो गाइस, तो वेलकम टू माय ब्लॉग। तो अभी ना नोएडा में बारिश हो रही है। इतनी अच्छी मौसम हो रखी है ना, मैं क्या ही बताऊँ। माय गॉड, मुझे इतना अच्छा लग रहा है, मैं क्या ही बताऊँ। चलो मैं आप लोगों को दिखाती हूँ कितना अच्छा मौसम हो रखा है। बहुत अच्छा मौसम हो रखा है, मैं दिखाती हूँ आप लोग। देखो गाइस, कितना अच्छा मौसम हो रखा है। मेरा दिल कर रहा है कि मैं जाके इतना नहाऊं ना बारिश में, बट मैं जा नहीं सकती। अभी शाम के 5 बज रहे हैं और मुझे क्लास भी जानी है। इसके 5 बज रहे हैं और मुझे 10 मिनट में क्लास निकलनी है, क्लास जानी है। तो इसलिए मैं नहा नहीं सकती है, लेकिन मेरा बड़ा दिल कर रहा है नहाने का बारिश में। Oh my God। चलो फिर अगर बारिश हुई तो मैं नहाऊंगी जरूर। ओके गाइस, बाय। राधे राधे। इतना नहाऊं ना बारिश में।